तो इस बंदे को मैं फुल से फुल डैमेज देता हूँ और मोली करता हूँ एक, और उधर से कोई बंदा यूएमपी से इसको नॉक कर देता है। मैं इसका किल ले लेता हूँ और आगे जाने के बाद में ये बंदा मेरे टीममेट को नॉक करता है। मैं इसको रिवाइव देने के बाद में ये बंदा ग्रेनेड कुक करके आ रहा था। मैं तब भी जाता हूँ, मेरे को डर था कि ये बंदा मेरे को ग्रेनेड से ना मार दे, पर उससे पहले मैं इसको धर देता हूँ। और यहाँ पे एक बंदा लेटा हुआ था, सांप बना था। इसको मारने के बाद ये बंदा 1 HP था, इसको मैंने नॉक कर दिया। और इसको फिनिश करने के बाद में ये बंदा लास्ट वाला था और एक लास्ट बंदा और था जो कि यहाँ पे M2 लेके बैठा था। मैं MK14 से मारता हूँ और विनर चिकन डिनर। बाय बाय, गुड बाय।